हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आई होप कि सारे अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। खांसी कितने प्रकार की होती है, खांसी के लक्षण क्या होते हैं, खांसी के कारण क्या हो सकते हैं, खांसी का अच्छे से अच्छा इलाज क्या कर सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। गले और फेफड़ों के बीच में जो इन्फेक्शन होता है उसी के कारण खांसी उत्पन्न होती है, खांसी दिखाई देती है। ये अपने आप में कोई बीमारी ना होके ये दूसरी बीमारी का लक्षण बताती है।